साथ चलने के लिए साथी चाहिए, साथ चलने के लिए साथी चाहिए। आंसू रोकने के लिए मुस्कान चाहिए, आंसू रोकने के लिए मुस्कान चाहिए। जिंदा रहने के लिए ज़िंदगी चाहिए, जिंदा रहने के लिए ज़िंदगी चाहिए। और ज़िंदगी जीने के लिए आप जैसे दोस्त चाहिए, और ज़िंदगी जीने के लिए आप जैसे दोस्त चाहिए। गुड नाइट दोस्तों, शुभ रात्रि, अपना ख्याल रखना।